ये देखो ओले गिर रहे हैं, ओले, बारिश के ओले गिर रहे हैं इस समय मध्य प्रदेश में। आप देख सकते हैं सब ओले ही ओले हैं, ओलों की बरसात, ओलों की बरसात। देखिए आप भाई लोग, मध्य प्रदेश भोपाल की ये खबर है जहाँ पर ओले गिरे हैं और काफ़ी तेज़ी से बारिश हो रही है। जय हिंद, नमस्कार। ये जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ आज मध्य प्रदेश भोपाल ज़िले में बहुत तेज़ से बारिश हुई है और साथ में आप देख सकते हैं कश्मीर जाने की ज़रूरत नहीं है, ओले यहाँ पे गिरे हुए हैं। कुछ कहना चाहेंगे आप इसके बारे में? ओके ओके। ये देखिए ओले ओले, मतलब आवाज़ आप सुन सकते हैं